हेलो ब्रीज, हाउ आर यू? आई होप यू ऑल आर फाइन। आज हम पढ़ने वाले फोनिक साउंड एंड वर्ड्स, और इसके पहले हम एक छोटा सा शॉर्ट रिवाइज कर लेते हैं। आर यू रेडी? ओके। फोनिक साउंड एन, एट, एडवर्ड्स. एन वर्ड्स: ड, एन, den, ह, एन, hen, म, एन, men, प, एन, pen, ट, एन, ten, den, hen, men, pen, ten. 80 words. G ate get, J ate jet, V ate wet, M ate met, N ate net. Get, jet, wet, met, net. 80 words. B ate bed, F ate fed, L ate led, R ate red, V ate wed. Bed, fed, led, read, fed. और अब हम लिखना सीखेंगे एन वर्ड। एक बार रिवाइज कर ले। ड एन डेन, ह एन हेन, म एन मेन, प एन पेन, ट एन टेन, डेन, ड ए न डेन। सबसे पहले क्या सुनाई दिया? ड, फिर ए न डेन, हेन, ह ए न हेन, मेन, म ए न मेन, पेन, प ए न पेन, टेन, ट ए न टेन। फिर से लिखेंगे हम डेन, ड ए न डेन, हेन, ह ए न हेन, मेन, म ए न मेन, पेन, प ए न पेन, टेन, ट ए न टेन। इस तरीके से आपको लिखना है और पढ़ना भी है। ओके, एक बार पढ़ ले। ड ए न डेन, ह ए न हेन, म ए न मेन, प ए न पेन, ट ए न टेन, डेन, हेन, मेन, पेन, टेन। ओके, बाय बाय।